कच्चा पहनो, कच्चा कच्चा पहन ले तो बहुत पटेगा मेरे से। ये भगवान कहाँ चला गया? मॉन्स्टर है उधर पक्कू, मॉन्स्टर है। भाग जल्दी भाग। स्वानी बोल, स्वानी दीदी ज़ोंबी है। चलो कच्चा पहन नंगे। अरे भाई कच्चा पहन ले, रुक जा, भी तुझे बता रही हूँ, रुक जा। पप्पू है इधर आ, कहाँ गया? तूने बदतमीज क्यों है? और इधर लीजर है, लीजर। चलो चलो कच्चा पहनाओ, कच्चा पहन के फिर दुकान पे दादी है, दुकान पे चीज लिया था। कहाँ से जाएगा? वो गाय आ रही है, बदतमीज। चल। हाँ मम्मी, इसे देखो कच्चा नहीं पहन रहा।